इंद्र, प्रणाम भगवान। इस तरह से व्याकुल और भयभीत क्यों हो? भगवान, आपत के आतंक से देवलोक, ऋषिगण व सभी देवगण परेशान हैं। आपत के अंत का समय निकट है। अब आप ही बटुक भैरव की उत्पत्ति कर सारे संसार को भय मुक्त कीजिए भगवान। बालक, बटुक, तुम्हारी उत्पत्ति आपत का अंत करने के लिए हुई है और आपत का अंत करने के कारण संपूर्ण जगत में आपत उद्धारक के नाम से विख्यात होंगे। वत्स, इस प्रयोजन को पूरा करने के लिए प्रस्थान करो। जो आज्ञा भगवान। मेरा वध एक बालक करेगा? असंभव। कहाँ हो आपत? युद्ध के लिए तत्पर रहो। तो तुम हो वो बालक? हाँ, मैं बटुक भैरव, तुम्हारा काल, तुम्हारे पापों का दंड देने के लिए तुम्हारे समक्ष उपस्थित हूँ। बटुक भैरव, एक साधारण बालक मेरा वध करने आया है?